नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल आयुर्वेद रघुनंदन टीवी पर। मैं रघुनंदन कुशवाहा। तो चलिए दोस्तों, आज हम आपके लिए एक और चमत्कारी औषधि पौधा लेकर आए हैं जिसका नाम है श्याम तुलसी। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी भाइयों से मेरा रिक्वेस्ट है, जो भाई हमारे चैनल पर नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन भी दबा दें ताकि न्यू वीडियो अपलोड होते ही नोटिफिकेशन मिल जाया करे। तो दोस्तों देख लीजिए, ये है श्याम तुलसी। ये पूरी तरह से काली होती है। इसमें तुलसी की समान पत्ते आते हैं और इसमें तुलसी के समान ही बीज आते हैं। और दोस्तों, इसके गुणधर्म भी घरेलू तुलसी की तरह होते हैं, जो वृंदा तुलसी होती है उसी की तरह होते हैं। तो दोस्तों, श्याम तुलसी के औषधि फायदे जान लेते हैं। तो दोस्तों, श्याम तुलसी शीघ्र पतन के लिए एक रामबाण औषधि है। तो दोस्तों, इस तुलसी के बीज को लेकर 1 ग्राम बीज दूध के साथ लेने से शीघ्र पतन कुछ ही दिनों में जड़ से खत्म हो जाता है। और दोस्तों, श्याम तुलसी सर्दी जुकाम खांसी के लिए एक रामबाण औषधि है। तो दोस्तों, श्याम तुलसी के 2-3 पत्ते लेकर उनको मसलकर और शहद के साथ लेने से सर्दी जुकाम खांसी जड़ से खत्म हो जाता है। तो दोस्तों, श्याम तुलसी कब्ज के लिए भी एक रामबाण औषधि है। तो दोस्तों, श्याम तुलसी के पत्तों को लेकर सुबह खाली पेट मसलकर पानी के साथ लेने से कब्ज कुछ ही दिनों में ठीक हो जाती है। तो दोस्तों, ये थे तुलसी के फायदे।